हेलो दोस्तों, मैं आपका अपना फार्मासिस्ट चैनल में स्वागत करता हूं। मेरा नाम नवीन सक्सेना है और मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मॉन्टेर एलसी किट सिरप के बारे में। मॉन्टेर एलसी किट सिरप को सिप्ला द्वारा इंडिया में बनाया जाता है। ये 60 ml की पैकिंग में आता है और दोस्तों इसका प्राइस है 127 रुपये। मॉन्टेर एलसी किट सिरप बच्चों में सर्दी और एलर्जी के लिए बहुत ही उपयोगी दवाई है, जिसका उपयोग सर्दी, नाक से पानी बहना, आँख से पानी बहना, कंजेशन होना, एस्थमा के सिम्टम होना या शरीर पे कोई एलर्जी हो जाना, इस सभी में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। मॉन्टेर एलसी किट सिरप में 2 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन होता है, मोंटेल्यूकास एंड लीवोसेट्रिजिन। लीवोसेट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो एलर्जी और उससे संबंधित सिम्टम्स, जैसे एलर्जी में खुजली होती है और एलर्जी से सर्दी भी होती है, इसमें नाक से पानी आता है, आँखों से पानी आता है, बार बार छींकें आती हैं, उस सभी से आराम दिलाने में बहुत मदद करती है। और मोंटेल्यूकास एक एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन है जो सूजन को कम करती है और श्वास नली में जो सूजन होती है उसको कम करने में मदद करती है और कंजेशन को कम करती है। इस तरह से दोनों ड्रग मिलके मॉन्टेर एलसी किट टैबलेट को बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी एंटी एलर्जिक मेडिसिन बनाते हैं। जनरली मॉन्टेर एलसी किट सिरप को 5 ml रात को सोते समय लेने की सलाह दी जाती है, लेकिन इंडिविजुअल पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए मॉन्टेर एलसी किट सिरप को दिन में 2 बार भी दिया जा सकता है। वैसे तो मॉन्टेर एलसी किट सिरप एक बहुत ही सेफ और सुरक्षित मेडिसिन है, फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि सर में दर्द होना, उल्टी आना, चक्कर आना, थकावट लगना, पेट में दर्द होना या मुंह सूख जाना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट कभी कभी कुछ लोगों में देखे गए हैं। अगर आपको कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट अपने बच्चे में दिखते हैं तो आपको डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। अदरवाइज मॉन्टेर एलसी किट सिरप एक बहुत ही सुरक्षित मेडिसिन है और आपके बच्चों को सर्दी और उससे संबंधित लक्षण, एस्थमा और एलर्जी के केसेस में आराम दिलाने में बहुत मदद कर सकती है। मैं आशा करता हूँ आपको मॉन्टेर एलसी किट सिरप के बारे में जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपके लिए उपयोगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।